Hello everyone, today I am going to introduce you all with my car. First of all, I have Lexus. Its color is golden. इसके दरवाजे वगैरह नहीं खुलते हैं और इसका कलर है ब्लैक। इसका नाम है प्राडो और इसके दरवाजे वगैरह खुलते हैं। लाइट भी चलती है और इसका हॉर्न भी बजता है और ये स्टार्ट भी होती है। स्टार्ट नहीं हो रही। और इसका नाम है BMW। इसकी लाइटें वगैरह चलती हैं और इसके साइड मिरर भी खुलते हैं और डिग्गी मूसा ने तोड़ दी थी और इसकी लाइट भी जलती है और इसमें से धुआं भी निकलता है। ये देखिए, ये इसमें भी ऑन बजता है। ये है BMW और इसका कलर है ग्रीन और इसके भी साइड मिरर और दरवाजे खुलते हैं और इसका पेट्रोल टैंक भी खुलता है। पहली BMW का भी खुलता था लेकिन मैं भूल गया बताना आप लोगों को। और ये भी, इसकी डिग्गी भी खुलती है, इसकी ये भी खुलती है, इसमें से धुआं भी निकलता है। ये देखें, और इसमें भी हॉर्न बजता है। और इसका नाम है BMW और इसकी ये वाली भी लाइट जलती है। इसका नाम है ऑडी। ये रेड कलर की है, इसकी दरवाजे भी खुलते हैं और इसकी लाइट भी जलती है। इसका नाम है बैटमैन और ये है ब्लैक कलर की और इसके अंदर ये भी बैठा हुआ होता है और इसका ये भी खुलता है और बैटमैन बैठा है और जब गाड़ी को चलाते हैं तो फिर इसका इंजन भी घूमता है। और इसमें से ये भी होता है, ये देखें, बुलेट किसी को मारने के लिए। इसका नाम है मर्सिडीज। इस पर मैंने स्टिकर लगाया है। इसके भी दरवाजे वगैरह नहीं खुलते तो ये रिमोट कंट्रोल है और इसका कलर है ग्रे और ग्रीन। ये है शेवरलेट, ये भी रिमोट कंट्रोल है, मेरी खाला ने दी थी। और ये सारा इसका येलो कलर है, ये शेवरलेट है और इसका ग्रे भी कलर है और इसके भी दरवाजे वगैरह नहीं खुलते। इसका नाम है टेस्ला। ये है सबसे फेवरेट गाड़ी मेरी। इसकी भी लाइटें जलती हैं, इसकी भी ये खुलता है। इसका ये भी खुलता है और इसके पीछे के दरवाजे भी खुलते हैं। इसकी लाइट भी जलती है।
like the most? Please let me know in the comments. Bye.